तो दोस्तों आज हम फिर हाजिर हैं आपको एक नया वीडियो लेकर। इसमें मैंने आपको बताया है कि वॉशिंग मशीन के अंदर जब हम बूफर लगाते हैं, यानी कि रबड़ की सील जो लगाते हैं स्पिन की मोटर के ऊपर, तो उसको किस तरह आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखें, मैंने एक बूफर लिया हुआ है और इसमें आपको इस तरह ये सिलोचन लगानी है चिपकाने के लिए। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। ये इसको लगाना आपको ज़रूरी होता है कि हल्की फुल्की इससे जो लीकेज होती है वो बंद हो जाती है। तो दोस्तों इसको आप किस तरह लगाते हैं, इस पे सारी पे सिलोचन लगा लें और उसके बाद लगाने के बाद एक आप बूफर की एक रिंग और ले लें ऊपर से, और वो रिंग को आपको क्या करना है, इसको इस तरह लगा के और इसके प्रेस करना है। तो दोस्तों यहाँ पर इस पर आपने लगा ली और लगाने के बाद दोस्तों इसको आप ज़ोर से जब प्रेस करेंगे तो ये लोग इसके अंदर बैठ जाएंगे। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये लोग इसमें बैठ गए हैं। और दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि लोग नहीं बैठते हैं उस कंडीशन में अगर आपने इसको लगा दिया, तो जब ये स्पिन की मोटर चलेगी तो वो बैलून यानी कि जो इसका बूफर है वो हट जाता है, जिससे लीकेज हो जाती है और उसके कारण आपकी मोटर फूक जाती है। तो दोस्तों ये ध्यान रखना है कि इसके जो लॉक हैं वो अच्छे से बैठने चाहिए। अगर लॉक नहीं बैठे तो आपको परेशानी हो सकती है। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना ये होता है कि इसके लॉक अंदर से दबाए जाएं, और अगर नहीं दब रहे हैं तो नीचे की तरफ से आप इनको हाथ चलाकर इनको खींच सकते हैं, ताकि ये लॉक अच्छे से बैठ जाएं और कोई लीकेज वगैरह नहीं रहे। और दोस्तों फिर भी आपको लगता है हल्की फुल्की लीकेज है, तो ऊपर की तरफ से आप अंदर की साइड से इसको सिलोचन जो होती है मतलब चिपकाने की, उससे आप इसको सील कर सकते हैं ताकि पानी वगैरह ना जाए। और दोस्तों इसके अलावा एक आपको मोटर पे भी आप कोई पीवीसी वगैरह लगा दें, अभी मैं आपको दिखाऊंगा। इससे पहले हम इसके लॉक देखेंगे, लॉक बैठे हैं या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि ये एरिया ऐसा ही है, यहाँ पे आपको सही तरीके से नहीं दिखाई दे रहा, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ। यहाँ पे आप देखें, आपके लॉक यहाँ पर बैठ गए हैं। और दोस्तों ये लॉक बैठ गए। लॉक बैठने के बाद आपकी जो ये बूफर है सही तरीके से सेट हो गया है। और दोस्तों यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। स्पिन की जब हमने मोटर वाइंडिंग की थी तो इसमें क्या है कि बूफर की दिक्कत आती है, और इसमें जो पुरानी मोटर थी वो बिल्कुल डैमेज हो चुकी थी। हमने इसमें नई मोटर लगाई है, और दोस्तों इसमें हमने पीवीसी का टुकड़ा लगाया है गोल काट कर इसके मतलब शाफ्ट में, और इस तरह हमने इसको कस दिया था। और दोस्तों ये जो पीवीसी हमने इस पे लगाई थी, इसका ये बेनिफिट है कि हल्की फुल्का जो बूफर लीक होता है तो मोटर के अंदर नहीं जाएगा, मोटर डैमेज नहीं होगी। दोस्तों उसके अलावा आप इसमें चूड़ी वाला भी ये लगा सकते हैं। तो दोस्तों इसमें अगर चूड़ी वाला आपको मिल जाता है तो चूड़ी वाला लगाएं। इसको लगाने में आपको आसानी होती है, क्योंकि इसके लॉक वगैरह नहीं फटते हैं और ना ही लॉक इसका हटता है, सही तरीके से बैठ जाता है। इसको आपको अच्छे से टाइट करना होता है, और टाइट करने के बाद इस पर भी आप सिलोचन लगा दें। तो दोस्तों इस तरह आप अपनी वॉशिंग मशीन में बूफर लगा सकते हैं, कोई परेशानी आपको नहीं आएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप चैनल पर पहली बार हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस तरह की वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। मिलते हैं आपको फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।